देखिए गाइस, आज का मौसम कितना खराब किए हुए है। अचानक बारिश आने से जो बच्चा छत पे नाचने लगे और पूरा मौसम करिया कर दिया है। और ये देखिए, बारिश के खुशी में जो दो बच्चे झूम उठे हैं और कूद रहे हैं पूरा। और ये देखिए, 4 बजे पूरा अंधारा हो गया है। और ये बारिश भी स्टार्ट हो गई है।